बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम माय स्टूडेंट्स. टुडे इट इज़ आवर लेक्चर नंबर 29. दिस इज़ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. द टॉपिक इन आउटलाइन इज इट्स फ्रॉम चैप्टर नंबर 6, पॉइंट नंबर 6.3, एंड दैट इज़ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. These are behavior outcomes. After completion of this topic, you will be enabled to understand these all things. Now, what is frequency distribution? Frequency distribution is the tabular arrangement of the gathered data by categories plus their corresponding frequencies and class marks or midpoints. After studying about raw scores, I think you all people know that the number of questions a student gets right on a test is the student's raw score. Assuming each question is worth 1 point, by itself a raw score has little or no meaning. The meaning depends on how many questions are on the test and how hard or easy the questions are. For example, if Kamran got 10 right on both a maths test and a science test, it would not be reasonable to conclude that his level of achievement in the two areas is the same. It illustrates why raw scores are usually converted to other types of scores for interpretation purposes. For that purpose, we use different things, and from that we are using frequency distribution. In case of giving a test to the students to know about their achievement, raw scores serve as data. It has not yet undergone any statistical technique to understand the data easily. We arrange it into groups or classes. The data so arranged is called group data or frequency distribution. Now we are having actually two types of data. One is called group data and the other is called ungrouped data. Ungrouped data, data that has not been organized into groups, also called as raw data. Like if we don't have any orders or ranking in our data or in our scores, it means that data is raw or ungrouped data. The second is group data. Group data means that data has been organized into groups into a frequency distribution. And for frequency distribution, sometimes we use ungrouped and sometimes we use group data, but most probably for frequency distribution, we normally use a group data. Now, creating a categorical group, ungrouped frequency distribution. If you are going to create a frequency distribution with ungrouped data, then these would be the three steps for that purpose. First step, the step one, make a table with the following columns in order: class, tallies, and frequency. There would be three tables named as class, tally and frequency. एक टेबल के तीन कॉलम बनाएंगे और उन तीन कॉलम्स को क्या नाम देंगे, एक को क्लास, एक को टैली और दूसरे को फ्रीक्वेंसी. स्टेप टू, टैली टोटल द डेटा एंड प्लेस द रिजल्ट इन द टैली कॉलम. ठीक है, आप उन बच्चों का डेटा जिन्होंने टोटल स्कोर लिया है उनको उसमें लिखेंगे, टैली वाले कॉलम में. काउंट द टैलीज एंड प्लेस द रिजल्ट इन द फ्रीक्वेंसी कॉलम्स. उसके बाद हम टैलीज को काउंट करते जाएंगे और टैलीज को काउंट करने के बाद हम फ्रीक्वेंसी कॉलम में उस डेटा को लिखते जाएंगे. नाउ दिस इज द एग्जांपल. बिलो इज द मार्क्स ऑफ 35 स्टूडेंट्स इन इंग्लिश टेस्ट आउट ऑफ 10. अरेंज दीज मार्क्स इन टेबुलर फॉर्म यूजिंग टैली मार्क्स 5, 8, 7, 6 एक्सेट्रा एक्सेट्रा. फॉर दैट पर्पज नाउ देयर आर मार्क्स ऑफ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 एंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स फ्रीक्वेंसी 1, 4. यानी कि कितने बच्चों ने एक नंबर लिए उनकी तादाद, उनकी फ्रीक्वेंसी कितनी है 1. जिन बच्चों ने दो नंबर लिए उनकी तादाद कितनी है 4. जिन बच्चों ने तीन लिए उनकी तादाद कितनी है 2. जिन बच्चों ने चार नंबर लिए उनकी तादाद कितनी है 5. जिन बच्चों ने पाँच नंबर लिए उनकी तादाद कितनी है 7. जिन बच्चों ने 6 मार्क्स लिए उनकी तादाद कितनी है 4. जिन बच्चों ने 7 नंबर लिए उनकी तादाद कितनी है 4. इसी तरह जिस बच्चे ने 10 out of 10 लिए हैं, he is the only one student. Now, how we are making the tallies? For tally making, we will mark 4 lines and for the 5th one, we will cross that. Like the 4th
फोर मार्क्स, जिस बच्चे ने चार नंबर लिए हैं, जिसमें चार नंबर पांच बच्चों ने लिए हैं, फ्रीक्वेंसी फाइव है। द फोर्थ रॉ, देखें इसमें फोर और फाइव लिखा है, उसमें हमने टैलीज फाइव किस तरह बनाई है, फोर स्ट्रेट लाइंस और फिफ्थ लाइन ने उसको क्रॉस किया, इट मीन्स दैट दीज आर फाइव। इन द सेम वे इफ द टैली वुड बी टेन, तो हम इसी तरह से चार चार लाइनें बना के उनको क्रॉस कर देंगे, इट मीन्स कि वो 10 होंगी टोटल टैलीज। नाउ ग्रुप फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आफ्टर मेकिंग, दैट वाज वेरी सिंपल, दैट वाज फॉर अनग्रुप डेटा। उसके अंदर हमने सिर्फ मार्क्स को ऑर्गेनाइज किया, उसके साथ हमने फ्रीक्वेंसीज और टैलीज बना दी, दैट इज द फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर द अनग्रुप डेटा। नाउ दिस इज द फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर द ग्रुप डेटा। When the range of the data is large, the data must be grouped into classes. ठीक है, जब आपके पास ग्रुप डेटा होता है तो उसके अंदर हम उस डेटा को किसी ना किसी तरह अरेंज करने की कोशिश करते हैं। Now there are some terms. Before starting frequency distribution, we all should know about these terms. I got these terms from different pages and from different slides, so might be there would be a duplication of these terms, but for that that you can get the holistic view, I got these all here. The first of all is range. When we will start frequency distribution, first of now there are different terms which we will use while frequency distribution procedure. First of all, there is range. Range denotes with the capital R. And for getting the range, we use the difference between the highest score and the lowest score. इसमें क्लास में जिस बच्चे ने हाईएस्ट नंबर लिए हैं उसके नंबर और लोएस्ट स्कोर वाले नंबरों को आपस में माइनस किया जाता है, और जो हमारे पास अमाउंट या स्कोर आता है दैट वुड बिकम अ रेंज। देन देयर वुड बी क्लास इंटरवल, दैट वुड बी डिनोट विद द स्मॉल के, अ ग्रुपिंग और कैटेगरी डिफाइंड बाय अ लोअर लिमिट एंड एन अपर लिमिट। फॉर दैट पर्पज वी नॉर्मली यूज एल एल एंड यू एल, लोअर लिमिट एंड अपर लिमिट। देन द थर्ड वन इज क्लास बाउंड्रीज। फॉर द पर्पज ऑफ क्लास बाउंड्रीज वील यूज सी बी, दीज आर ऑल्सो नोन एज द एग्जैक्ट लिमिट्स एंड कैन बी ऑब्टेन्ड बाय सब्ट्रैक्टिंग 0.5 फ्रॉम द लोअर लिमिट ऑफ एन इंटरवल एंड एडिंग 0.5 टू द अपर लिमिट इंटरवल। ठीक है, जो हमारी लोअर लिमिट और अपर लिमिट है उसके अंदर 0.5 को लोअर लिमिट में हम लोग जो है वो माइनस करते हैं, और 0.5 को हायर लिमिट में हम लोग प्लस करते हैं, ऐड करते हैं। अभी जब आगे हम टेबल्स देखेंगे, आई विल एक्सप्लेन यू दैट हाउ वी आर गेटिंग आर के एंड सी बी। देन इज क्लास मार्क। एक्स इज द मिडल वैल्यू और मिड पॉइंट ऑफ द क्लास इंटरवल, इट इज ऑब्टेन्ड बाय गेटिंग द एवरेज ऑफ द लोअर क्लास लिमिट एंड द अपर क्लास लिमिट। फॉर गेटिंग द क्लास मार्क एक्स, हम लोग क्या करते हैं कि हम अपर और लोअर लिमिट के जो नंबर होते हैं उनको आपस में प्लस करते हैं और उनको डिवाइड करते हैं टू पे, और जो हमारे पास मिड पॉइंट आता है दैट इज नेम्ड एज क्लास मार्क एक्स। देन देयर इज क्लास साइज। इन द डिफरेंस बिटवीन द अपर क्लास बाउंड्री एंड द लोअर क्लास बाउंड्री ऑफ अ क्लास इंटरवल, हमारी अपर और लोअर जो हमारी बाउंड्री है उसके बीच में जो इंटरवल, जो दरमियान का नंबर आता है, उसको हम क्लास साइज आई से डिनोट करते हैं। रिलेटिव फ्रीक्वेंसी आर एफ, दीज आर द परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन इन एवरी क्लास इंटरवल। एंड देन देयर इज क्लास फ्रीक्वेंसी, इट रेफर्स टू द नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस बिलोंगिंग टू अ क्लास इंटरवल और द नंबर ऑफ आइटम्स विद इन अ कैटेगरी। क्लास फ्रीक्वेंसी का मतलब है कि उस क्लास में या उस इंटरवल के दरमियान कितने बच्चों की फ्रीक्वेंसी इन मार्क्स के साथ मैच करती है। नाउ अगेन देयर आर सम की कॉन्सेप्ट्स। द क्लास बाउंड्री इज गिवन बाय द मिड पॉइंट ऑफ द अपर लिमिट ऑफ वन क्लास एंड द लोअर लिमिट ऑफ द नेक्स्ट क्लास, इट इज ऑल्सो नोन एज क्लास लिमिट। क्लास लिमिट्स द वैल्यूज विच डिटर्मिन द अपर एंड लोअर लिमिट ऑफ अ क्लास। देन देयर इज लोअर क्लास लिमिट, स्मॉलेस्ट डेटा वैल्यू दैट कैन बी इंक्लूड इन द क्लास, जो सबसे छोटा क्लास लिमिट का हमारे पास जो डेटा होता है उसको क्लास लिमिट, लोअर क्लास लिमिट कहा जाता है। और एक अपर क्लास लिमिट होती है जिसमें हम लोग कैपिटल अमाउंट जो है वो लिखते हैं हर बाउंड्री की, हर क्लास इंटरवल की। क्लास विड, द क्लास विड इज द रेंज ऑफ द क्लास, कैन बी फाउंड बाय सब्ट्रैक्टिंग द लोअर क्लास लिमिट ऑफ वन क्लास फ्रॉम द अपर क्लास लिमिट ऑफ द नेक्स्ट क्लास। क्लास विड इज इक्वल टू अपर बाउंड्री माइनस लोअर बाउंड्री एंड नंबर ऑफ क्लासेस, टोटल जितनी क्लासेस होती हैं उसके साथ हम इसको डिवाइड करते हैं। नाउ दिस इज द कैलकुलेशन मिड पॉइंट ऑफ मार्क्स।
ठीक है, जिसको क्लास मिड पॉइंट और मार्क एक्स को हासिल करने के लिए जो चीज़ हम लोग यूज़ करते हैं, दैट इज़ लोअर लिमिट प्लस अपर लिमिट डिवाइडेड बाय 2, और इससे जो चीज़ हमें मिलती है उसको मार्क या एक्स बोलते हैं। रूल्स फॉर ग्रुप डेटा। रूल नंबर 1, चूज द क्लासेस। यू विल नॉर्मली बी टोल्ड हाउ मैनी क्लासेस यू नीड। डिटरमिन द लिमिट ऑफ द क्लासेस इंटरवल्स एंड क्लासेस इज वेरी कंपल्सरी थिंग विच वन पर्सन हैज टू गेट। देन चूज क्लास विथ ऑलवेज राउंड अप टू द नेक्स्ट होल नंबर। देन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, दिस मीन्स द क्लास लिमिट्स कैन नॉट ओवरलैप और बी कंटेंट इन मोर देन द अदर मोर देन वन क्लासेस। फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। नाउ दिस इज फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर द डेटा, हाउ मैनी मिनट स्पेंट ऑन द फोन। ठीक है, अब ये मिनट्स हैं और इसकी हमने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन करनी है। फॉर द पर्पज ऑफ दिस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, हमारे पास इस वक्त जो डेटा है वो 30 लोगों का डेटा है। 30 लोगों ने फ़ोन पर कितने मिनट स्पेंड किए। अब उसके लिए हम जो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, मेक अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल विद 5 क्लासेस। उसके अंदर हम 5 क्लासेस की इंटरवल लेंगे। मिनिमम वैल्यू इज 67 एंड मैक्सिमम वैल्यू इज 125। अब जिन्होंने सबसे ज़्यादा मिनट्स फ़ोन पे स्पेंड किए वो उनकी जो मिनट्स हैं दैट इज़ 125, और जिसने सबसे कम मिनट्स पूरे डेटा में सर्व किए दैट इज़ 67। Then construct a frequency distribution table. Now we are having minimum value of 67 and maximum value is 125. For getting the range, we will apply a formula. और उसके अंदर हम 125 में से 67 बाहर निकालेंगे तो हमारे पास रेंज निकल आएगी। देन नंबर ऑफ क्लासेस इज 5. अब नंबर ऑफ क्लासेस को हमने 5 बनाया, इसमें 5 नंबर ऑफ क्लासेस हमने 5 का डिफरेंस लिया। एंड क्लास विड्थ इज 11.6 इज इक्वल टू 12, ऑलमोस्ट 12 के करीब हमने इसकी क्लास विड्थ ले ली। अब हमने डेटा को 5 क्लास लिमिट्स के साथ यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया है। हर क्लास लिमिट में ऑलमोस्ट 6 का हमारे पास जो है वो ऑलमोस्ट 67 से 78 के दरमियान हमारा पहला गैप है। इसका मतलब है कि हमारे पास 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 77, तकरीबन 10 की हमारे पास जो है वो क्लास इंटरवल यहाँ पे चल रही है। 5 क्लासेस बनाने के लिए हमने ऑलमोस्ट 10 की लिमिट ली है यहाँ पे, जिसमें हमारे पास क्लास लिमिट्स में 67 से 78, फिर 79 से 90, 91 से 102, 12 की हमने यहाँ पे लिमिट ली है। नाउ दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ द सेकेंड वन, स्टैटिस्टिक्स टेस्ट स्कोर्स ऑफ 50 स्टूडेंट कंस्ट्रक्ट अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। इसके अंदर हमने 50 स्टूडेंट्स की फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ली है। स्टेप्स इन कंस्ट्रक्टिंग अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, फाइंड द रेंज आर यूजिंग द फॉर्मूला आर इज इक्वल टू हायर स्कोर माइनस लोएस्ट स्कोर के and the computer for the compute for the number of class intervals and by using the formula k is equal to 1 plus 3 plus 3 log n. The ideal number of class intervals should be 5 to 15. Okay, now there is a note. The ideal number of class intervals should be 5 to 15. Less than 8 intervals are recommended for our data with less than 50 observation values. फॉर अ डेटा विथ 50 to 100 ऑब्जर्वेशन वैल्यू दिस सजेस्टेड नंबर शुड बी ग्रेटर देन 8। अगर आपके पास लेस देन 50 का डेटा है तो फिर आप क्लास इंटरवल्स को 8 से कम रखने की कोशिश करें। नॉर्मली एक क्लासरूम साइज के लिए हम 5 to 7 इंटरवल्स लेते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेते। और अगर आप 100 या 100 से ज़्यादा आपके पास हैं तो फिर आप उसके लिए 20 तक भी अपनी क्लास इंटरवल्स जो हैं वो ले सकते हैं। इट डिपेंड्स ऑन कि आप कितना बड़ा जो है वो स्कोर ले रहे हैं। प्लीज नोट ऑल्सो दैट द फ्यू नंबर ऑफ क्लास इंटरवल्स विल रिजल्ट टू क्राउडेड डेटा।
अगर आप बहुत थोड़ा ही क्लास इंटरवल्स, जैसे अभी हम लास्ट वाला देख रहे थे तो उसमें ऑलमोस्ट 11.6 और 12 के करीब हमारे पास जो है वो क्लास इंटरवल चल रही थी, जिसकी वजह से उसमें बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी जो है वो टेलीज की बन जाती है. लेकिन अगर आप लोग अपनी क्लास इंटरवल्स बड़ी करेंगे तो इसका मतलब है कि हर ग्रुप में जो फ्रीक्वेंसी है वो लेस कम होगी, और जिसकी वजह से जो आपका टेबल है वो ज़्यादा ओवरक्राउडेड नहीं होगा. कंप्यूट फॉर क्लास साइज आई यूजिंग द फॉर्मूला, और जो क्लास साइज है उसके लिए जो फॉर्मूला लगता है, आई इज इक्वल टू रेंज डिवाइडेड बाय क्लास इंटरवल के. यूजिंग द लोअर स्कोर एज लोअर लिमिट, द लोअर लिमिट ऑफ द सेकेंड इंटरवल मे बी ऑब्टेन्ड बाय एडिंग द क्लास साइज टू द लोअर लिमिट ऑफ द फर्स्ट इंटरवल. रिपीट स्टेप 5 टू ऑब्टेन द थर्ड क्लास इंटरवल एंड सो ऑन एंड ऑन एंड ऑन. वेन द एंड क्लास इंटरवल आर कंप्लीटेड, डिटर्मिन द फ्रीक्वेंसी फॉर ईच क्लास इंटरवल बाय काउंटिंग द एलिमेंट्स. नाउ द सोल्यूशन, आर इज इक्वल टू रेंज इज इक्वल टू हाई स्कोर माइनस लोअर स्कोर, जिसमें से 90 हाईएस्ट स्कोर था और 51 लोअर स्कोर है, तो फिर हमारी रेंज यहाँ पे है 39. और के जो हमारी डिजायर इंटरवल्स हैं ऑलमोस्ट दैट आर 8, और उसके लिए हमने क्या किया है कि हमने जो क्लास है उसको लेने के लिए आर डिवाइडेड बाय के किया, 39 डिवाइडेड बाय 8, और हमारे पास जो क्लास इंटरवल निकलती है वो 5 निकलती है. अब द फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्टैटिस्टिक स्कोर ऑफ 50. अब इसके अंदर सबसे पहले हमने क्लास इंटरवल लेनी है, उसके अंदर हमने लोअर लिमिट एल एल इज 51 to 55, ठीक है. जो हमारे पास लोअर लिमिट है स्कोर्स की वो 51 से 55 है, और इसके दरमियान 51 से 55 के दरमियान जिन बच्चों के नंबर आए हैं उनकी तादाद है 4. सो फ्रीक्वेंसी में हम लिखेंगे 4, और इसका एक्स मालूम करने के लिए, मार्क मालूम करने के लिए, एक्स इज नेम्ड एज मार्क, ठीक है. मार्क मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम लोग लोअर लिमिट 51 प्लस अपर लिमिट 55 डिवाइडेड बाय 2 करेंगे, तो उससे हमारे पास मार्क आ जाएगा 53, ठीक है. और क्लास बाउंड्री, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि जब हम क्लास बाउंड्री बनाते हैं तो हम अपनी लोअर लिमिट में से 0.5 माइनस करते हैं और अपर लिमिट में 0.5 प्लस करते हैं, तो फिर 51 में से 0.5 माइनस करेंगे तो 50.5 आएगा, और अपर लिमिट में 0.5 प्लस करेंगे तो फिर हमारे पास आएगा कितना, हमारे पास आएगा 55.5. इन द सेम वे अगर हम लोगों को नाउ इन आवर सेकेंड क्लास इंटरवल देयर इज 56 to 60 एंड थ्री स्टूडेंट्स गॉट मार्क्स बिटवीन 56 to 60 एंड द मार्क फॉर दैट इज 58. एंड हाउ वी गेट दिस 58, वी विल डू 56 प्लस 60 एंड डिवाइडेड बाय 2, देन वी विल गेट मार्क 58. एंड फॉर क्लास बाउंड्री वी विल माइनस 0.5 फ्रॉम 56 एंड वी विल एड 0.5 to 60 टू गेट द क्लास बाउंड्री. हम क्लास इंटरवल्स में 0.5 माइनस और 0.5 एड करते हैं, और टू गेट द मार्क हम क्लास इंटरवल्स की दोनों अपर लिमिट और लोअर लिमिट को प्लस करके डिवाइड करते हैं 2 पे, तो उससे हमें मार्क मिल जाता है. और क्लास बाउंड्री हम पॉइंट की सूरत में ही बनाते हैं. इस तरह क्लास में 50 स्टूडेंट्स थे तो हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी आई उसमें 4, 3, 4, 10, 9, 7, 5, 8 एंड वी विल गेट द स्कोर 50. 50 स्टूडेंट्स की फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की टेबुलेशन फॉर्म आपके सामने है. नाउ दिस इज द फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन जिसमें बार ग्राफ हमारे सामने है. अब ये देखेंगे इसमें हम लोग फ्रीक्वेंसी किस तरह से बनाई है. 51 और 50 के दरमियान हमारे 4 स्टूडेंट्स हैं, 56 से 60 के दरमियान हमारी दूसरी क्लास इंटरवल है और उसमें हमारे पास 3 स्टूडेंट्स हैं, 61 से 65 के दरमियान जिन स्टूडेंट्स ने मार्क्स लिए वो 4 हैं, 66 से 70 के दरमियान 10 हैं, 71 से 75 के दरमियान जिनके मार्क्स हैं वो 9 हैं, 76 से 80 के दरमियान है उनकी तादाद 7 है, 81 से 85 की तादाद 5 है, और 86 से 90 के दरमियान जिनकी तादाद है वो 8 है. सो दिस इज द
graphical pictorial distribution of frequency distribution. These are the references for this topic, and you can get it from my YouTube channel too. You can ask me any question. Thank you.